এইবাৰ কংগ্ৰেছৰ জ্যেষ্ঠ নেতা ৰাহুল গান্ধীৰ প্ৰসংগ। লোকসভাৰ নিৰ্বাচন আহি আছে, নিৰ্বাচন অহাৰ লগে লগে নেতৃবৰ্গ ব্যস্ত হৈ পৰে জনতাৰ কাষ চাপিবলৈ। জনতাৰ নিজৰ মানুহ বুজি বুজাবলৈ সকলোৱে চেষ্টা চলায়, সেইজন শাসনাধিষ্ঠ দলৰ নেতাই হওক, বিৰোধী দলৰ নেতাই হওক। ৰাহুল গান্ধীও এতিয়া বিভিন্ন প্ৰক্ৰিয়া হাতত লৈছে, কেতিয়াবা ট্ৰাকত উঠিছে, কেতিয়াবা খেতিপথাৰ খইচ ৰুইছে। আৰু আজি ৰাহুল গান্ধীক দেখা গ'ল কুলিৰ ৰূপত, কুলি নম্বৰ ওৱান ৰাহুল গান্ধী। কুলি নম্বৰ ওৱানৰ ৰূপত ৰাহুল গান্ধী। ৰাহুল গান্ধীক মন কৰক, নতুন দিল্লীৰ আনন্দ বিহাৰ ৰেল ষ্টেচনত পোৱাৰ ভাগত ৰাহুল গান্ধী উপস্থিত হয়। ৰাহুল গান্ধীক কেন্দ্ৰ পিন্ধোৱা হয় যিবিলাকে কুলিৰ পোচাক, অৰ্থাৎ ৰঙা পোচাক এটা পৰিধান কৰা হয়। হাতত তেওঁ বেজ মাৰি লয়, ইয়াৰ পিছত বাকচ উঠাই তেওঁ কুলিৰ দৰে আগুৱাই গ'ল চৌদিশে নিৰাপত্তা বেষ্টনী। কংগ্ৰেছৰ ফালৰ পৰা ইয়াক প্ৰচাৰ চলোৱা হৈছে, বাগানৰ চাব এইদৰে কুলিৰ সৈতে, ৰেল ষ্টেচনৰ কুলিৰ সৈতে ৰাহুল গান্ধীক দেখা গৈছে। কিন্তু ৰাহুল গান্ধীয়ে কান্ধত যিটো বেগ লৈছিল, সেই বেগটোক লৈ ইতিমধ্যে চৰ্চা হৈছে। এইবাৰ ৰাহুল গান্ধীৰ বেগটো লৈ মন কৰক। এই বেগটোত দেখা হৈছে, এইটো বেগ নহয়, এইটো ট্ৰলি। সাধাৰণতে এনেবোৰ বেগ মূৰত দাঙি নাযায়, এনেবোৰ বেগ চুচুৰাই লৈ যায়, সেই কথা সকলোৱে জানে। বেগৰ ইটো কোণত মন কৰক, এয়াৰ ফ্লাইটৰ এডাল টেগ এডাল লাগি আছে, অৰ্থাৎ বিমানত এই বেগটো আহিছিল, কোনোবাই ফ্লাইটত কঢ়িয়াই অনা বেগ। এই ফ্লেগটো লৈ, এই বেগটো লৈ তেওঁ ৰেল ষ্টেচনত উপস্থিত হৈছে। তাত ট্ৰলিত দেখা গৈছে, চকা স্পষ্ট আছে। এনেধৰণৰ বেগ সাধাৰণতে মূৰত লৈ কোনো কোনো যায়, ট্ৰলিৰ ব্যৱস্থা কৰা হৈছে আধুনিক। আজিকালি আগৰ দিনত কুলিয়ে এনেকৈ বেগ দাঙিছিল, কিন্তু আজিকালি কুলিয়ে এনেধৰণৰ বেগ নাদানে, কুলিয়ে ডাঙৰ ডাঙৰ বেগ দাঙে। এনে বেগ প্ৰতিকৃচিহ্নও নহয়, কাৰণ এনে বেগ চুচুৰাই নিব পৰা যায়। আৰু এয়াৰপৰ্টৰ বিমানকোটৰ টেগ লাইন জিলিকি আছে, অৰ্থাৎ বিমানকোটৰ পৰা কোনোবাই এই বেগটো আনি ৰাহুল গান্ধীক দিছিল, আৰু প্ৰতিকৃ হিচাপে এইদৰে খেলিবলৈ গৈ ৰাহুলে খেল দেখুৱাইছিল। ৰাহুল গান্ধীৰ আগমন যথেষ্ট উৎফুল্লিত হৈ পৰিছে কুলিসকল। কুলিসকলৰ মতে তেওঁলোকৰ এতিয়া অৱস্থা বেয়া, চৰকাৰ সলনি হোৱাৰ লগে লগে এতিয়া ৰেল ষ্টেচন সলনি হৈছে। ৰেল ষ্টেচন সলনি হৈছে মানে ৰেল লাইনত এতিয়া ৰেলৰ এটা ষ্টেচনৰ পৰা আনটো ষ্টেচনলৈ যাবলৈ লিফ্টৰ ব্যৱস্থা কৰা হৈছে, ট্ৰলিৰ ব্যৱস্থা কৰা হৈছে, যাৰ ফলত তেওঁলোক সমস্যাৰ সন্মুখীন হৈছে। কুলিসকলে কি ক'লে সেয়া শুনক। राहुल गांधी जी, हमारी मिलने की तमन्ना थी, उन्होंने आए और हमारी समस्या पूछी कि आप कितने दिन से कुली का काम कर रहे हैं, क्या क्या सुविधा मिल रही है सरकार से। हमने सारी बात उनको बताई कि देखो जी, हमारा काम घट गया है, मजदूरिया पहली चीज तो लिफ्ट लग गई है, दूसरी आनंद विहार पे नीचे से रैंप है, पुल नहीं है, पुल होने पर पैसेंजर को थोड़ी तकलीफ होती, वो हमें कुली कर लेता था। फिर तीसरी है, पहिए लगा दिए कंपनियों ने, तो पैसेंजर बच्चे पहिए जैसे खींच के ले जाते। इसलिए हमने रिक्वेस्ट कर रही है कि हमें जो लालू जी ने 2008 में नौकरी दी थी, उसमें कुछ रह गए थे जो बुजुर्ग थे, अब उनके बच्चे नौजवान आए, पढ़े लेके आए, उनको दोबारा से हमें नौकरी दिलाई जाए। भारत सरकार से आप भी अपील करें, हम भी अपील कर रहे हैं। तो इसके लिए हमारा हॉल है, अभी जो रह रहे हैं उसमें छोटा है हॉल, हम यहाँ 168 आदमी हैं, सिर्फ वो 20x30 का हॉल है, उसमें हम बैठ भी नहीं सकते। ये सुविधा हमने रखी थी, थोड़ी हमारी रेट बढ़वाई जाए, रेट भी हमारी 100 रुपये है, काफ़ी दिन से बढ़ी नहीं है, ये रेल मंत्रालय से बढ़ती है, हमारा इसमें कोई सहयोग हमारी कमेटी को लेते नहीं है रेल मंत्रालय वाले। तो कुली की देश हमने ठहराई थी, सब हमारे बीच में आकर के अचानक आए थे और 5 मिनट पहले ही हमको पता पड़ा, हम तो वहाँ बैठे चाय पी रहे, कोई मजदूरी कर रहा, और आकर के बीच में ठेले बैठ गए। जब उनसे सुनाई थी साफ इन नहीं कि ये राहुल गांधी, जब हमने उनको पहचान करके फिर हमने बैठाए, उनने समय से पूछी भाई आपको कितनी रेट है, आपकी कुली बने जब कैसे आपने कुली बने, कैसे व्यवहार रखा, क्या करा, कितनी आपको मुसीबत हुई, कितनी आपकी उम्र हो गई, और पैसेंजर कोई आता उससे कैसी तरह व्यवहार करते, उससे गलत तो नहीं बोलते, अगर कोई पैसेंजर जेब कट जाती है, पैसे नहीं होते तो उसकी कैसे क्या करते, तो हमने बताई थी, उसकी हम मदद भी करते हैं। राहुल गांधी कांधत मुंडिंगित मुड़त এটা মোনালৈ এইদৰে খোজকাঢ়িলে। এইখিনি সময়তে ৰাজস্থানত নিৰ্বাচনী প্ৰচাৰ অভিযানত ব্যস্ত আছিল অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা। ৰাজস্থানৰ পৰাই হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই ৰাহুল গান্ধীৰ এই কুলিৰ দৃশ্য কিদৰে কথাক্য কৰিলে সেয়া শুনোৱা হওক। বাবা, ইয়ে ৰেলৱে ষ্টেচন মে গিয়া হে, এক সুটকেস ওপৰ মে উঠা কে গিয়া হে, ক্লাছ 9 কা বাচ্চা ভি ও সুটকেস মাথা মে উঠা লেগা, वो एयरपोर्ट पे जाने वाला जो बैग है वही बैग को सिर में रखते वो कुली का भाव करने जाते हैं, जैसे हिंदी सिनेमा का कोई शूटिंग चल रहा है। अरे बाबा, आपको मजदूर का दुख समझना है तो मजदूर के लिए काम करो, भगवान ने आपको 7 साल का मौका दिया था। आप अगर ट्रक ड्राइवर का दुख समझना है
तो 7 साल समय लग गया क्या आपको? तो ऐसा ही उनका अंदाज है। और चुनाव का समय आते हैं तो अन्नपूर्णा बांटते हैं, मोबाइल बांटते हैं, कोई माँ और बहनों का जात फोटो खिंचाता है, यही उनका स्टाइल है। भाई और बहनों, सरकार बदलना है। नरेंद्र मोदी जी को देश का तृतीय बार हमें प्रधानमंत्री बनाना है कि नहीं? और उसका शुरुआत यही राजस्थान का पवित्र धरती से होगा। राजस्थान चुनाव में बीजेपी को जिता के हम देश भर को संदेश देगा, नरेंद्र मोदी जी तीसरा बार ये देश का प्रधानमंत्री। कांग्रेस ज्येष्ठ नेता राहुल गांधी कुलीर दरे रंगा पोशाक परिधान कर एयरपोर्ट व्यवहार कर बेग जो ट्रली आसे ट्रली थका एने बेग एट मूर लाइ कुलिर सहित थकिल चेस्ा चल रही राहुल गांधी ज्येष्ठ भग्नी प्रियंका गांधी व्यस्त आल निर्वाचन हमलिया छत्तीसगढ़ रायपुर रायपुर यहदे नृत्य गीत अंशग्रहण कर प्रियंका गांधी आसलते प्रदर्शन अंशग्रहण कर गई कण कण ला नाचि थका देखी यहदे प्रियंका गांधी नृत्य व्यस्त हो पड़े क्यों निर्वाचन आसे निर्वाचन सकोए सको लगे छत्तीसगढ़ रायपुर अनुषित हुआ महिला एक सम्मिलन प्रियंका गांधी बक्तव्य राखी प्रधानमंत्री मोदी टार्गेट हिसाब से बाची लय प्रियंका गांधी की कैसी से भाषण शुनो आहक। तकरीबन 40 साल बीत गए, मैं बुढ़ी होने वाली हूँ। मैं उत्तर प्रदेश में काम कर रही थी, एक मोहल्ले के अंदर चली गई, एक महिला मिली, चूल्हे पे खाना पका रही थी। मैंने पूछा गैस सिलेंडर है? कहा है दीदी खाली पड़ा है। मैंने कहा भर सकती हो? कहती है नहीं भर सकती, पैसे नहीं है। मैंने कहा घर पे काम कौन करता है? उसने कहा कोई नहीं करता, रोजगार नहीं मिलते आजकल। मैंने कहा कमाती कैसी हो, कैसे हो? तो उसने कहा थोड़ी बहुत कांच की चूड़ियां थी, उनको वो जोड़ जोड़ के वो कमा लेती थी थोड़ा बहुत। तो मैंने कहा भाई मोहल्ले की क्या परिस्थितियां हैं? उसने कहा दीदी बिजली के खंभे हैं, बिजली नहीं आती, पानी की टूटी है, पानी नहीं आता, सड़क तो आपने देखी होगी खराब पड़ी हुई है। तो मैंने कहा वोट किसको दोगी? इसी विधायक को दोगी? क्या कहा उसने? मैं इसी को दूंगी। मैंने कहा अरे वाह, अभी तो तुम कह रही थी कि पानी नहीं है, बिजली नहीं है, सड़क नहीं है, रोजगार नहीं है, कमा नहीं पा रही हो, तो इसको क्यों वोट दोगी? इसने क्या किया है तुम्हारे लिए? तो धर्म की बातें करने लग गई, जाति की बात करने लग गई। तो तब की राजनीति और आज की राजनीति में बहुत फर्क है। और फर्क क्या आया है? जनता जागरूक तब भी थी, जनता जागरूक अब भी है, लेकिन अब जनता के जज्बातों का इस्तेमाल हो रहा है। धर्म की बातें होती हैं, जाति की बातें होती हैं, और इसमें इनका राजनीतिक इस्तेमाल होता है। और इनका राजनीतिक इस्तेमाल इसलिए होता है क्योंकि जब आपका ध्यान उस तरफ होता है जहां आपके जज्बात है, आपका धर्म है, आपकी जाति की बात है, तो आप नहीं पूछेंगे कि मेरी सड़क तुमने ठीक क्यों नहीं की, तो आप नहीं पूछेंगे कि मेरे लिए पानी क्यों नहीं आ रहा है, मेरी यहां टूटी में पानी क्यों नहीं आ रहा है, तो आप नहीं पूछेंगे कि मेरे पति के लिए, मेरे लिए आपने रोजगार क्यों नहीं दिलवाया। और ये एक साजिश है, एक बहुत बड़ी राजनीतिक साजिश है जिससे आप सबका ध्यान भटकाया जाएगा ताकि आप सही सवाल नहीं उठा पाएंगे। आज की राजनीति अफसोस की बात है लेकिन यही राजनीति चल रही है। आपने देखा होगा केंद्र सरकार को, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी को हाल ही में उन्होंने G20 कराया। कोई नहीं कहता कि यह बुरी चीज है, अच्छा है, देश का मान सम्मान बढ़ता है, अच्छा है। 27,000 करोड़ रुपए इन्होंने खर्चे यशो भूमि को बनाने में, 20,000 करोड़ रुपए इन्होंने खर्चे
नए संसद भवन को बनाने में। 8000 रुपए के ये हवाई जहाजों में उड़ के जाते हैं सिर्फ उनके लिए। 2 हवाई जहाज खरीदे हैं 8,000 करोड़ रुपए के। लेकिन ये आपको ये जवाब नहीं दे पाते कि आपकी सड़कें टूटी क्यों हैं। ये आपको ये जवाब नहीं दे पाते कि आपके घर में रोजगार क्यों नहीं आ रहा है।